गाइस, आप लोग एटीएम तो बहुत बार गए होंगे और एटीएम से बहुत बार पैसा भी निकाले होंगे। लेकिन अगर आप लोग से पूछा जाए कि एटीएम से पैसा निकालते वक्त जो पैसा गिनने की आवाज आती है, क्या वो पैसा गिनने की होती है? अगर आप लोग भी ये सोचते हैं कि एटीएम से पैसा निकालते वक्त पैसा गिनने की आवाज आती है, तो आप लोग बिल्कुल गलत है। आपको बता दें कि एटीएम से पैसा निकालते वक्त जो पैसा गिनने की आवाज आती है, वो दरअसल एक स्पीकर के द्वारा पैसा गिनने की आवाज रिलीज किया जाता है, ताकि आपको संतुष्टि मिल सके कि आपका पैसा आ रहा है। गाइज, क्या इससे पहले आप जानते थे? अगर जानते थे तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा और ऐसी अमेजिंग वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि हमारी वीडियो का हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे।